हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ और वास्तु ज्ञान में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन यानी घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो की जानकारी आपके मोबाइल पे सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ सर्दी, खांसी व जुकाम और गले में दर्द और खारिज होने पर बस एक बार ही लेने पर हो जाओगे आप हमेशा के लिए ठीक। तो दोस्तों, सर्दी जुकाम होना एक आम बात है। आजकल ठंडी का मौसम है तो हम थोड़ी सी भी अपनी लापरवाही की वजह से थोड़ा सर्दी जुकाम की चपेट में जल्दी आ जाते हैं। तो हम मेडिकल की दवाइयाँ बार बार लेते रहते हैं, फिर भी ठीक नहीं होते हैं। कई बार कुछ भाई दोस्त ऐसे हैं जो मतलब बहुत जल्दी इसकी चपेट में आ जाते हैं। कुछ लोगों को नहीं खांसी जुकाम है जो मेडिसिन लेते रहते हैं फिर भी ठीक नहीं होता। तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ अपना एक घरेलू नुस्खा जो आप ज़रूर ट्राई करके देखें। मेरा ये मानना है 100% आप अगर एक बार भी लोगे शायद भी दोबारा ये आपको शायद बीमारी ना लगे। तो दोस्तों, इसमें हमें सबसे पहले एक गिलास सादा पानी लेना है। 1-2 गिलास पानी ले लेंगे और उसमें हमें चाहिए हमें अदरक चाहिए और कुछ तुलसी के पत्ते होने चाहिए हमारे पास, और साथ में हम ले लेंगे थोड़ा जीरा। अब हम दोस्तों इसमें 2 गिलास पानी, 1.5 से 2 गिलास पानी हम इसमें डाल लेते हैं बर्तन में और इसको गर्म कर लेते हैं। इसमें 1 चम्मच जीरा डाल देते हैं। अब हम इस जीरे को उबाल लेते हैं। अब ये दोस्तों हमारा जीरा उबल गया है। अब हम इसको थोड़ा ठंडा करके छान लेते हैं एक गिलास में। ये देखिए दोस्तों, हमारा एक जो उबाला हुआ जीरा ये पानी तैयार हो गया है। अब हम इस पानी को थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। अब हम इसको दोबारा थोड़ा गर्म कर लेते हैं पानी को। इसमें हम ये तुलसी के पत्ते डाल देते हैं। तुलसी के पत्ते इनको हम थोड़ा उबाल लेते हैं दोस्तों, इनको उबलने दीजिए। अब हम इसमें हमारा कद्दूकस किया हुआ अदरक है वो डाल देते हैं। अब इसमें 1 चम्मच कद्दू कर लेना दोस्तों, कद्दू करके थोड़ा 1 चम्मच ये अदरक है मैं डाल रहा हूँ आपको, ये अदरक है। इसको 1 चम्मच अदरक हम इसमें डाल लेते हैं। अब हम इसको सभी को उबाल लेते हैं दोस्तों। अब ये हमारा उबल के तैयार हो रहा है। अब इसको तैयार होने के बाद अब हमारा ये तैयार हो गया है। तो कद्दूकस जैसे ये हमारा पेस्ट ड्रिंक है ये तैयार हो जाती है। अब हम इसको एक गिलास में डाल लेते हैं। 1 गिलास पानी बचा है दोस्तों ये इसमें हमने 1 चम्मच जीरा और तुलसी के पत्ते और 1 चम्मच अदरक डाल दी है इसमें। अब ये हमारा पानी तैयार हो गया है। अब हमें इसमें 1 चम्मच शहद डाल देते हैं। आप इसे थोड़ा ठंडा कर लेना, गुनगुना रह जाए। अब इसमें हम 1 या 2 चम्मच अपने स्वाद के हिसाब से थोड़ा शहद डाल देते हैं। शहद गले के लिए थोड़ा बढ़िया होता है तो ताकि ये हमें कड़वी ना लगे, इसमें मैं 1 चम्मच शहद डाल देता हूँ। ये देखिए, अब हम इसे मिला लेते हैं दोस्तों। अब हमने मिला लिया इसको। अब हमने इसको बढ़िया से मिला लिया है। इसको बस थोड़ा गुनगुना रखना है, ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है, थोड़ा गुनगुना रखें। अब ये हमारी दवाई तैयार हो गई है दोस्तों। अब मैं आपको बता देता हूँ इसे कैसे लेना है। इसे लेने के लिए आपको खाना खाने से 1 घंटे पहले ले लेना है। 1 घंटा या कम से कम आधा घंटा पहले आपको लेना है इसको, और खाना खाने के आधे घंटे बाद, और थोड़ा रात को सोने से पहले लेना है। आप इसे 2 दिन इस्तेमाल कीजिए। इससे आपकी सर्दी, खांसी और कंठों में खरखराश है वो, और अगर आपको कफ आता है वो, इससे आपका बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा दोस्तों। और 1-2 बार इसे आप इस्तेमाल करोगे तो आपको सर्दी खांसी में बहुत ज़्यादा आराम आ जाएगा। और मैं तो यही कहता हूँ दोस्तों, अगर आप बार बार मेडिसिन खाते हो, अंग्रेजी दवाइयाँ लेते हो, उससे अच्छा है अपना घरेलू नुस्खा लेना चाहिए। उनके साइड इफ़ेक्ट भी बहुत होते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बढ़िया चीज़ है, इसको लेना चाहिए। चलो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो या हमारा उपाय अच्छा लगा, इसे ज़रूर इस्तेमाल करके देखें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इससे कितना फ़ायदा हुआ है। चलिए दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आगे शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।
Like, share and subscribe.